पिछले 5 दशकों में कर्नाटक उच्च शिक्षा के क्षेत्र में एक स्तंभ के रूप में खड़ा रहा है। इंजीनियरिंग में अपना करियर बनाने की ख्वाहिश रखने वालों के लिए यह हमेशा से ही पसंदीदा जगह बना हुआ है। इसकी वजह है इसके विविधतापूर्ण कॉलेजों की लंबी सीरीज, शानदार एजुकेशनल फैसिलिटीज और ग्रेजुएशन के बाद ऊंची जॉब प्लेसमेंट दर का शानदार ट्रैक रिकॉर्ड। उच्च शिक्षा के प्रति राज्य की प्रतिबद्धता ने कुशल पेशेवरों का एक बड़ा पूल तैयार किया है, जिसने वैश्विक स्तर पर महत्वपूर्ण मांग को अपनी तरफ आकर्षित किया है। कॉमेट के UGET और यूनिगेज प्रवेश परीक्षा रविवार 12 मई 2024 को एक संयुक्त परीक्षा के रूप में आयोजित होने वाली है। यह एकीकृत परीक्षा कर्नाटक अनएडेड प्राइवेट इंजीनियरिंग कॉलेज एसोसिएशन यानी कुपेका और यूनिगेज सदस्य विश्वविद्यालय से जुड़े कॉलेजों के लिए विशेष रूप से तैयार की गई है, जो बीई बीटेक कार्यक्रम प्रदान करते हैं। कॉमेट के एग्जीक्यूटिव सेक्रेटरी डॉक्टर कुमार ने इस मामले में बताया। कॉमेट के इज अ कंसोर्शियम ऑफ मेडिकल इंजीनियरिंग डेंटल कॉलेजेस ऑफ कर्नाटका। कर्नाटका हैज बीन द एजुकेशनल कैपिटल ऑफ इंडिया बिकॉज प्राइवेट प्रोफेशनल एजुकेशन वॉज एस्टैब्लिश्ड मोर देन 50-60 ईयर्स अगो इन कर्नाटका। सो वी हैव as on today more than 105 engineering colleges who accept the merit determined by Comet K for admissions. Many of these colleges have existed for more than 3 or 4 decades and have a strong basis. Why are we inviting the top brains of the country to come to Karnataka to study? Is because for BE or BTech education, the ideal environment is in Karnataka. You name the industry, the Bharat Electronics, HAL, ISRO, the various branches, then you have all the IT companies, that is Wipro, all Wipro is there, Infosys, a strong presence of TCS, Bharat Heavy Metal. So students have to do an internship during the course and it is a great opportunity for them to learn and become employable. Further, Comet has started 8 innovation hubs all over Karnataka last year. These innovation hubs give advanced training in factors like planning design, prototyping, Internet of Things, robotics, 3D printing, machine learning, artificial intelligence. All these courses are offered to students under the Comet K for a minimum sum of 1,500 for a 3-month course. Sir, what about campus placements? Campus placement, I'll come to that. The profile of every institution is listed in the website so that students don't have to struggle to find the website of the various colleges. All the 105 colleges, 150 colleges, their website are linked to the Comet website. Through that you can navigate, you can find out about infrastructure, number one, what is the faculty position, what is their placement record and all those factors. Along with Comet exam, for the last 8 years, we are conducting an exam called UniGauge. Uni is single, gauge is measurement. Okay. A single measurement for merit admission to 55 private self-funded universities across India. They will accept the merit determined in the UniGauge exam. The student has to take only one exam. That will be on the 12th of May this year. And the student can opt for 55 universities of India or can choose 150 colleges of Karnataka or even both. Based on that, they get their opportunity, but the exam effort is only one. मेरा नाम मुरलीधर है और मैं एरा फाउंडेशन का CEO हूँ और मैं कॉमेट के को भी रिप्रेजेंट करता हूँ। हम कर्नाटक से आए हैं। ये जो कॉमेट के एग्ज़ाम है, ये कर्नाटक के 155 कॉलेज और यूनिगेज जो है इंडिया के 55 यूनिवर्सिटीज़ का एक ही एग्ज़ाम है। ये एग्ज़ाम जो है 12 तारीख मई को होगा, 2 सेशंस में होगा, 3 घंटे का एग्ज़ाम है।
इसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स के साथ साथ क्वेश्चन मल्टीपल चॉइस होंगे। अभी जैसे एलिजिबिलिटी का है, एलिजिबिलिटी है फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स 12वीं में, और जनरल मेरिट को 45% होना ज़रूरी है और एससी एसटी का 40% ज़रूरी होना है। और ये जो एग्ज़ाम है ये दो सेशन में होंगे, जैसे मैं बताया मल्टीपल चॉइस है। ये जो एंट्रेंस फी इसका है, बच्चे अगर सिर्फ कॉमेड के यानी कर्नाटका के 155 कॉलेज में दाखिला लेना चाहें तो 1800 रुपया है, और अगर सिर्फ यूनिगेज चाहें तो उसका 1600 रुपया है। कोई कोई बच्चे अगर दोनों का फ़ायदा उठाना चाहें तो वो 2950 रुपये का फ़ी है। अभी ये हो जाने, एग्ज़ाम होने के बाद हम एक ही मेरिट लिस्ट बनाते हैं। ये मेरिट लिस्ट में कोई रिजर्वेशन नहीं है, कोई और रिवीजन नहीं है, सिर्फ और सिर्फ ये एग्ज़ाम के मेरिट पे ही मेरिट लिस्ट बनेगा। और जो हमारे 155 कॉलेज कर्नाटक के हैं वो हमको 22,000 सीट देते हैं, जो सिर्फ ये मेरिट लिस्ट पे भर्ती करेंगे। सीट अलॉटमेंट का बेस सिर्फ मेरिट रहेगा? सीट अलॉटमेंट का बेसिस सिर्फ और सिर्फ मेरिट रहेगा। जैसे मैं बताया, सिर्फ एलिजिबिलिटी में एक थोड़ा कंसेशन एस सी एस टी के लिए 40% है और जनरल मेरिट का 45%, लेकिन कोई और रिजर्वेशन नहीं है। और ये ऑल इंडिया का एक ही एग्ज़ाम है जिसपे न कर्नाटक न कोई स्टेट का कुछ रिजर्वेशन नहीं है, सिर्फ ओपन एग्ज़ाम है। अभी यूपी का बात है, वो एक चीज़ है, पिछले साल यूपी के बच्चे कुछ 11,000 तक बच्चे ये एग्ज़ाम लिए थे, रजिस्ट्रेशन किए थे, 8,500 तक एग्ज़ाम लिए और करीब करीब 1,000 बच्चे आके ज्वाइन भी किए उधर, अभी उधर पढ़ रहे हैं। तो यूपी हमारे लिए बहुत इम्पोर्टेंट स्टेट है और बच्चे उधर आते हैं पढ़ने के लिए। ओके।